हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक्टिवा के साउंड के बारे में। हमने बहुत से वीडियोस बनाए हैं साउंड से रिलेटेड, तो वो भी आप देख सकते हैं दोस्तों। पैशन है और बाकी चीज़ें हैं जो कि अगर आवाज़ करती हैं, और आप इंजन का साउंड है, आप उसे कैसे फाइंड आउट करें कि आपकी गाड़ी में से किस चीज़ की आवाज़ आ रही है। तो ये देखिए, ये हमारे पास एक एक्टिवा है और इसमें से झंझनाहट की आवाज़ आ रही है। तो ये बाहर से तो पूरी तरीके से देखिए टाइट लग रही है, बट देखिए जब हम इसे खोलते हैं और इसके ब्रैकेट को चेक करते हैं तो इसमें छन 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 की आवाज़ आ रही है दोस्तों। जब ये चलने पर आवाज़ ज़्यादा बढ़ जाती है और हमें समझ नहीं आता कि किस चीज़ की आवाज़ है। तो अभी तो बहरहाल आप देख सकते हैं, हमने फाइंड आउट कर लिया है दोस्तों ये इस चीज़ की आवाज़ है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया जाए और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी, साथ ही साथ कुछ लोगों का भला भी हो जाएगा दोस्तों। तो छोटी छोटी चीज़ों को भी हम कवर करने की कोशिश करते हैं हमारे वीडियोज़ में। तो जिन लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, जिन लोगों को नहीं पसंद आई वो इसे डिसलाइक कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो देखकर कोई भी हेल्प मिली हो दोस्तों, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये देखिए, अभी आप देख सकते हैं इसकी जो साउंड है छन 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 की, वो बंद हुई है दोस्तों। तो ऐसे ही और भी आवाज़ अगर आपकी गाड़ी में से आ रही है और आप परेशान है वो किस चीज़ की आवाज़ है, तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों, हम उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, गुड बाय। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, कीप स्माइल ऑलवेज, वी हैप्पी, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।